नमस्कार दोस्तों। आज हम मौसमी वायरल इन्फ्लुएंजा के बारे में थोड़ी सी बातें करेंगे। तो अक्सर जब भी मौसम बदलता है लोगों की तबीयत थोड़ी सी बिगड़ने लगती है। तो मौसमी इन्फ्लुएंजा में होता क्या है कि एक तरह का वायरल इन्फेक्शन होता है जो कि आपकी नाक, गले, फेफड़े में अक्सर असर करता है। इसके लक्षण क्या होते हैं? बार बार बहुत ज़्यादा छींकाना, सिर दर्द होना, गले में दर्द होना, पूरे शरीर में दर्द जैसा महसूस होना जिसको बॉडी एक भी बोलते हैं। कभी कभी पेट में भी दर्द हो सकता है, उल्टी जैसी लग सकती है या फिर डायरिया भी हो सकता है। होता कैसे है? खासकर जब ठंडक का मौसम होता है तो ये जो वायरस होते हैं ये ड्रॉपलेट इन्फेक्शन से होता है। जब ड्रॉपलेट्स अपने छींकने या खांसने से बाहर निकलते हैं तो उसमें साथ में ये संक्रमित लोगों से वायरस भी निकलते हैं। और ठंडक के मौसम में वातावरण में ये ज़्यादा देर तक सस्पेंडेड रहते हैं। किसी जगह पर कोई आदमी छींका या खांस कर चला गया और फिर आप भी उसी जगह पर पहुंचे, आपने सांस ली, तो वह वायरस आपकी सांस नली में, नाक में, गले में, फेफड़े में जा सकता है और आपको इन्फेक्शन यानी संक्रमित कर सकता है। बचाव कैसे होगा? सबसे पहले तो आप भीड़ भाड़ वाली जगहों पर जाने से बचें। जब भी छींक आए या खांसी आए तो आप इस तरह से कोहनी से नाक और मुंह को ढककर छींकें या खांसें। बार बार नाक को, मुंह को या आंखों को छूने से बचें। हाथों की बढ़िया साफ सफाई रखें। इधर उधर ज़्यादा छूने से बचें, खासकर संक्रमित जगहों को। और कुछ महत्वपूर्ण बातें खुराक के बारे में। स्वादिष्ट खाने का मन तो सबका ही करता है, लेकिन आप थोड़ा पौष्टिक यानी न्यूट्रिशियस खाना खाएं। हो सके तो ऐसे फ्रूट्स लें जिसमें विटामिन सी प्रचुर मात्रा में हो, जैसे कि आंवला। कैल्शियम के लिए आप केले वगैरह ले सकते हैं, दूध की मात्रा बढ़ा सकते हैं। साथ ही आप लगभग 50 से 100 ग्राम हरी मूंग के दाने लें और कुछ दाने उसमें चने के मिला दें, उसको गीले कपड़े में लपेट कर रख दें। सुबह तक अंकुरित हो जाएंगे, उनका सेवन करें। ध्यान रखें, अंकुरित दानों को ना ही आप उबालें और ना ही उसको तलें। उबालने या तलने से उसमें जो न्यूट्रिशन होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं। हाँ, स्वाद के लिए आप उनको थोड़ा सा नींबू, नमक या कुछ और भी मसाले मिला सकते हैं, लेकिन उनको ना ही उबालें और ना ही उनको तलें। हो सके तो रेस्ट खूब अच्छे से लें, नींद भी अच्छी लें और स्ट्रेस मिनिमाइज करें। स्ट्रेस से भी बहुत सारी बीमारियां नहीं तो बढ़ती हैं। यदि आपको गले में खराश लग रही है तो आधा गिलास गुनगुना पानी लें, उसमें चुटकी भर नमक डाल के उससे गार्गल्स करें। सादा पानी से स्टीम भी ले सकते हैं और गुनगुने पानी को पीने में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कोल्ड ड्रिंक्स, ठंडा, स्मोकिंग, अल्कोहल वगैरह से बचें। हाँ, अगर आपकी तकलीफ फिर भी बढ़ रही है तो बिना देर किए डॉक्टर या एक्सपर्ट की सलाह जरूर लें। रखें अपने स्वास्थ्य का ध्यान। धन्यवाद।